देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने 1 लाख सरकारी स्कूलों को बंद करवा दिया। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने 65 रुपए का पेट्रोल बड़े प्यार से 100 रुपए के पार पहुंचा दिया। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने 400 रुपए की LPG को 1000 रुपए के पार पहुंचा दिया। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने धड़ाधड़ पेपरों को लीक करवा दिया। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने देश के कर्ज को 55 लाख करोड़ से बड़ी प्यार और मेहनत से 300 करोड़ के पार पहुंचा दिया। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने लोगों की गाड़ियों में डीजल का जूस भरवा दिया। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने सारी मीडिया को ही खरीद लिया। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जो अमेरिका के इशारों पर नाचता रहा। मैं देश का पहला ऐसा प्रधानमंत्री बना जिसने बड़े बड़े भ्रष्टाचारियों को मुख्यमंत्री बना दिया। फिर भी लोग बोलते हैं मेरा बाप मोदी है। आपका बाप? हाँ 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 हाँ।